वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। तो गाइस आज हमने सोचा था कि अपनी बाइक की ड्रिलिंग करा देंगे, सर्विस करा देंगे। हम आ चुके हैं सर्विस सेंटर में, देख सकते हैं आप, ये कमाल सर्विस सेंटर है। गाइस हमारी बाइक की आपको हालत दिखा देंगे कितनी गंदी हो रही है। वैसे देख सकते हैं, ये नीचे दिखाओ, नीचे ये देख सकते हैं कितनी गंदी हो रही है पूरी। आज को इंशाल्लाह हम सर्विस करा देंगे। देख सकते हैं पूरी गंदी हो चुकी है, इसको आज हम सर्विस कराएंगे इंशाल्लाह। वह जो देख सकते हैं अंदर सर्विस हो जा रही है, यहाँ पे सर्विस हो रही है माशाल्लाह से, एक के बाद एक बाइक सर्विस हो रही है। यहाँ पे ऑयलिंग हो जाती है, ऑयलिंग हो रही है एक बाइक की। गाइस आप जब सर्विस होने के लिए अंदर जाइए तब आपको दिखाते हैं। जब हमारी बाइक ऊपर जा रही है आप देख सकते हैं, देख सकते हैं ये धक्का मार रहे हैं। गाइस अंदर चली गई है, ये अंदर चली गई। वैसे कि नहाएगी, अब हम आपको दिखा, हमारी बाइक नहा के आ चुकी है। वैसे आपको हम दिखा देते हैं, ये देख सकते हैं हमारी बाइक नहा के आ चुकी है माशाल्लाह से, बहुत साफ हो चुकी है। अब इसके बाद हवा लगेगी, अगर ऑयल लगाना तो ऑयल लगाएंगे। वैसे देख सकते हैं हवा लग रही है इस तरह, हवा लग रही है। इस पर जंग बहुत आ गया है भाई, देख सकते हैं बारिश से जो होगी जंग बहुत आ गया। ये मरगाट पे बहुत अभी फिर से बारिश शुरू हो गई थी, शुक्र है रुक गई, हल्की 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 ये आगे कर रहे हैं थोड़ी। ऐसे अभी नहा ही रही है। जब पूछेंगे ऑयल डालना है नहीं डालना, डीजल देख सकते हैं। हम इसके बाद हम डीजल डालेंगे, देख सकते हैं ऑयल है ये डालेंगे। बस नीचे नीचे हम मरवा रहे हैं, ऊपर पे चिकनी हो जाती है वो, देख सकते हैं। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत निकाल है, बस ये रंग है ये अच्छा नहीं लग रहा। बहुत हम इसका कलर भी करवा लेंगे।